कल की क्लास में अपन ने देख लिया था एबनॉर्मल कंबशन क्या होता है, नॉकिंग क्या होती है, उसके थोड़े बहुत अपन ने इफेक्ट्स भी देखे थे। जैसे बहुत ही ज़्यादा वाइब्रेशन हो जाएगा तो वो अपने पिस्टन के सरफेस को डैमेज कर सकता है, जो अपनी सिलेंडर वॉल से उसके सरफेस के ऊपर डैमेज लेके आ सकता है। फिर जो अपना स्पार्क प्लग है, इनलेट या आउटलेट वॉल्स है, यानी ओवरऑल जो अपना इंजन स्ट्रक्चर है उसके ऊपर वो काफ़ी ज़्यादा डैमेज जो है लेके आ सकता है, जिसकी वजह से नॉकिंग टेंडेंसी जो है, ये जो एबनॉर्मल कंबशन ये पूरी तरह से अनडिजायरेबल है। तो अभी अपन कुछ ऐसे फैक्टर्स देखेंगे, ऐसे वेरिएबल्स देखेंगे जो कि इंजन ऑपरेशन के साथ रिलेटेड है और जो नॉकिंग को बहुत ज़्यादा इफेक्ट कर सकते हैं। यानी कि अपन आज देखने वाले इफेक्ट ऑफ इंजन ऑपरेटिंग वेरिएबल्स ऑन इंजन नॉकिंग या फिर डिटोनेशन। जो भी अपने ऑपरेटिंग वेरिएबल्स हैं उनका क्या इफेक्ट यहाँ पे आने वाला है। अब वेरिएबल्स पे जाने से पहले सबसे पहले अपन आते हैं नॉट लिमिटेड पैरामीटर्स पे। देखो कोई भी डिज़ाइन है, जैसे आगे अब तुम भी जैसे इंजन डिज़ाइन करने जाओगे आगे, तो तुम्हारा ये एम होना चाहिए कि जो भी अपन ने इंजन डिज़ाइन किया उसमें नॉकिंग की टेंडेंसी कम से कम होनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि वहाँ पे एबनॉर्मल कंबशन की कोई टेंडेंसी हो, डिटोनेशन की कोई भी टेंडेंसी हो। हल्का सा परसेंटेज भी अपन चाहते हैं कि ना हो, कोई तरह से नील होनी चाहिए। तो उसके लिए क्या किया अपन ने, कुछ लिमिटिंग पैरामीटर्स जो है वो अपने को दे दिए गए हैं कि नहीं ये जो पैरामीटर्स है इनको आपको फॉलो करना है। जैसे एक दिया हुआ नॉट लिमिटेड कॉम्प्रेशन रेशियो। अब नॉट लिमिटेड कॉम्प्रेशन रेशियो यानी क्या होगा, तुम्हें एक वेरिएबल कॉम्प्रेशन रेशियो इंजन जो है वो टेस्टिंग के लिए अवेलेबल होगा, जिसमें अपन कॉम्प्रेशन रेशियो को कंटिन्यूसली चेंज करके देख सकते हैं और उस वैल्यू पे पहुंच सकते हैं जहाँ पे अपनी नॉकिंग जो है वो चालू हुई है, जहाँ पे अपने को नॉकिंग ऑब्जर्व हुआ है, जहाँ पे अपने को डिटोनेशन जो है वो ऑब्जर्व हुआ है। अब ये जो कॉम्प्रेशन रेशियो है इसको अपन नोट डाउन कर लेते हैं। यानी ये जो अपने को कॉम्प्रेशन रेशियो मिला ये क्या हो गई, अपनी लिमिट हो गई। इस लिमिट के ऊपर जाना होगा। जैसे अपन ने डिफरेंस में देखा था कि ऐसे इंजन का कॉम्प्रेशन रेशियो जो है वो मैक्सिमम 12 तक जा सकता है, 6 to 12, इसके ऊपर नहीं जाएगा। तो वो 12 अपने को कहाँ से मिला, वो अपने को यहाँ से मिला। अपन ने क्या किया, एक वेरिएबल कॉम्प्रेशन रेशियो इंजन बनाया था, जिसके कॉम्प्रेशन रेशियो को अपन ने कंटिन्यूसली चेंज किया और वहाँ पे अपने को एक वैल्यू मिल गई कि नहीं 12 के ऊपर जो है नॉकिंग टेंडेंसी अपने को बहुत ज़्यादा देखने को मिल सकती है। अब तुम कोई भी ऑपरेटिंग कंडीशन चेंज करो, जैसे मान लो फ्यूल एयर का रेशियो अपन ने चेंज किया या फिर इंजन का डिज़ाइन अपन ने चेंज किया, जो कोई भी ऐसी वैल्यू जो कि कोई भी ऐसा ऑपरेटिंग कंडीशन जो कि इस वैल्यू को इंक्रीज कर सके, इस वैल्यू को इंक्रीज कर सके, यानी जो अपनी फिलहाल की लिमिट है 12 की उसको इंक्रीज कर सके। अगर वो उसको इंक्रीज कर देगा यानी इसका मतलब क्या है, अपनी जो टेंडेंसी ऑफ नॉकिंग है वो अपनी कम होने लगेगी। तो अभी तो अपन ने 12 पे फिक्स कर दिया, अपन ने क्या बोला है कि नहीं यार 12 के ऊपर अपना कॉम्प्रेशन रेशियो जाना ही नहीं चाहिए। 12 के ऊपर गए यानी कि वहाँ पे डिटोनेशन या नॉकिंग की डिटोनेशन नॉकिंग के चांसेस बहुत ही ज़्यादा है। तुम कोई भी ऐसा मेथड लेके आ जाओ जिससे कि ये 12 के ऊपर अपन लेके जा सके 12 के ऊपर लेके जा सकोगे, यानी उसके नीचे वाले जितने भी होंगे वहाँ पे क्या हो जाएगी, अपनी नॉकिंग की टेंडेंसी अपने आप रिड्यूस हो जाएगी। ऐसे ही फिर एक और टर्म है अपने पास, नॉट लिमिटेड इनलेट प्रेशर। अब जो इनलेट प्रेशर होता है उसको अपन चेंज कर सकते हैं, उसको इंक्रीज किया जा सकता है। कैसे इंक्रीज कर सकते हैं, जब अपन एक्सेलरेटर को ज़्यादा ओपन करेंगे, थ्रोटल ज़्यादा देंगे तो अपने इनलेट प्रेशर ज़्यादा होगा, या फिर जो अपना सुपर चार्जर अपन ने प्लेस किया हुआ है वो इनलेट प्रेशर को इंक्रीज कर सकता है। अब इसको भी अपन किस पे टेस्ट करेंगे, जो अपना वेरिएबल वाला इंजन है, वीसीआर इंजन, उसके ऊपर अपन उसकी टेस्टिंग करेंगे, इनलेट प्रेशर को कंटिन्यूसली चेंज करते करके देखेंगे और ये पता लगाएंगे कि कौन सा इनलेट प्रेशर ऐसा है जिसके ऊपर अपने को नॉकिंग टेंडेंसी देखने को मिलती है और उसको एक नोट डाउन कर दिया जाएगा, बोल दिया जाएगा कि इनलेट प्रेशर का ये लिमिट है, इसके ऊपर अगर आप इनलेट प्रेशर को लेके जाते हो तो वहाँ पे डिटोनेशन नॉकिंग की टेंडेंसी बहुत ज़्यादा है, आपको वहाँ पे लेके नहीं जाना है। हालांकि अगेन कोई भी ऐसी ऑपरेटिंग कंडीशन अपन लेके आ पाए, कोई भी अपन डिजाइन में ऐसा चेंज कर पाए जिससे कि अपन इस लिमिटेड इनलेट प्रेशर की वैल्यू को इंक्रीज कर सके, इसको इंक्रीज कर पाओगे तो अपनी नॉकिंग की टेंडेंसी वापस कम हो जाएगी, तो एग्जिस्टिंग इंजन है वहां पे कम होती चली जाएगी। ऐसे ही अपने पास कोई एक और टर्म है, नॉट लिमिटेड इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर। मीन इफेक्टिव प्रेशर यानी एवरेज प्रेशर अपने कंबशन चैम्बर के अंदर कितना है एट ए पर्टिकुलर इंस्टेंट, उसको अपन क्या बोलते हैं, मीन इफेक्टिव प्रेशर। तो दो टाइप की प्रेशर है,
एक है अपने पास इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर और एक होता है अपने पास वेट मीन इफेक्टिव प्रेशर। इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर यानी जो अपन इंडिकेटेड पावर का जब कैलकुलेशन कर रहे होते हैं उस टाइम जो अपने को मिलता है, ये जो इक्वेशन है उसमें पावर का टर्म आएगा। अगर तुम इंडिकेटेड पावर के रेफरेंस में कैलकुलेट करो तो वो कौन सा है, इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर। अगर अपन वेट पावर के रिलेशन में कैलकुलेट करें तो वो कौन सा हो जाएगा, अपना वेट मीन इफेक्टिव प्रेशर। तो यहाँ पे अपने को किसकी बात करनी, इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर। इसको अपन डिनोट करते हैं KLIMEP से। ये एब्रिविएशन यहाँ पे यूज किया जाता है नॉट लिमिटेड इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर की, यानी कि वो मीन इफेक्टिव प्रेशर जिसके ऊपर की अपने को नॉकिंग टेंडेंसी मिल जाएगा, उसके नीचे नहीं मिलेगा, उसके ऊपर मिलेगा। अब ये जो पैरामीटर होता है ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है प्रैक्टिकली अपने लिए, और फ्यूल कंजम्पशन के हिसाब से भी, एफिशिएंसी के हिसाब से भी बहुत ज़्यादा अपने को इंटरेस्ट यहाँ पे रहता है। अब इसके ऊपर अपन ने एक नंबर जो है वो फाइंड आउट किया है जिसको अपन कहते हैं परफॉर्मेंस नंबर। अपन ने एक नंबर कैलकुलेट किया जिसको अपन कहते हैं परफॉर्मेंस नंबर, जो कि अपन ने डेवलप किया हुआ है नॉट लिमिटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर के ऊपर। ये नंबर, इस नंबर को अपन डिफाइन कर सकते हैं एज द रेशियो ऑफ नॉट लिमिटेड इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर विद द फ्यूल इन क्वेश्चन, जिसको अपन टेस्ट कर रहे हैं उस फ्यूल का, टू नॉट लिमिटेड इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर विद आइसोऑक्टेन व्हेन द इनलेट प्रेशर इज केप्ट कांस्टेंट। अपने को रेशियो निकालना है किसका, नॉट लिमिटेड इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर का, कौन सा, जो भी अपन फ्यूल फिलहाल यूज कर रहे हैं, जो भी अपने टेस्ट में है वो, टू नॉट लिमिटेड इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर विद आइसोऑक्टेन। और कब निकालना है, जब अपना इनलेट प्रेशर कांस्टेंट है। दोनों कंडीशन में अपना इनलेट प्रेशर कैसा होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए। अब अपन ने आइसोऑक्टेन यहाँ पे क्यों चूज किया, क्योंकि जब भी अपन एसआई इंजन के फ्यूल के बारे में बताते हैं, उसकी क्वालिटी के बारे में बताने जाते हैं, तो अपने पास पैरामीटर होता है ऑक्टेन नंबर। ऑक्टेन नंबर के थ्रू जो है अपन फ्यूल की क्वालिटी को, पेट्रोल एसआई इंजन के फ्यूल की क्वालिटी को अपन बताते हैं, उसके फ्यूल को रेटिंग जो है वो अपन देते हैं ऑक्टेन नंबर के हिसाब से। अब ये ऑक्टेन नंबर क्या होता है, ऑक्टेन नंबर इज डिफाइंड एज परसेंटेज बाय वॉल्यूम ऑफ आइसोऑक्टेन इन अ मिक्सचर ऑफ आइसोऑक्टेन एंड हेप्टेन which exactly matches the knock-in intensity of fuel in a standard engine under standard operating condition। किसी भी फ्यूल का तुम्हें ऑक्टेन नंबर बताना है तो उसको अपन कैसे डिफाइन करेंगे कि वो परसेंटेज बाय वॉल्यूम, किसका, आइसोऑक्टेन का। आइसोऑक्टेन का कितना परसेंटेज बाय वॉल्यूम है, किसमें, आइसोऑक्टेन और एन हेप्टेन के मिक्सचर में, जो कि एग्जैक्टली मैच कर रहा है जो भी अपना टेस्ट फ्यूल है जिसके ऊपर अपन टेस्टिंग कर रहे हैं अपने स्टैंडर्ड इंजन में, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग कंडीशन में। अब यही दो चीजें क्यों नहीं, आइसोऑक्टेन और एन हेप्टेन। आइसोऑक्टेन जो है वो एक ऐसा फ्यूल है जिसकी एंटी नॉकिंग क्वालिटी जो है वो बहुत ही अच्छी है, यानी कि उसके इसमें डिटोनेशन की चांस होते ही नहीं। आइसोऑक्टेन अपने पास ऐसा फ्यूल अवेलेबल है। और एन हेप्टेन जो कि दूसरा कंपोनेंट है वो ऐसा फ्यूल है जिसकी एंटी नॉकिंग क्वालिटीज बहुत ही बेकार है, उसके ऊपर डिटोनेशन होता ही होता है। तो इसलिए अपन ने इन दोनों का कंपैरिजन लेके एक नंबर बनाया ऑक्टेन नंबर, जिससे कि अपन उसके रेटिंग को दे सकते हैं। और उस ऑक्टेन नंबर के रेटिंग को अपन यहाँ पे परफॉर्मेंस नंबर में यूज करने वाले हैं। इसलिए यहाँ पे अपन ने क्या बात की कि नॉट लिमिटेड इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर अपना किसका होना चाहिए, आइसोऑक्टेन का। तो आइसोऑक्टेन ऐसा फ्यूल है जिसमें एंटी नॉकिंग प्रॉपर्टीज जो है वो सबसे अच्छी होती है। So this performance number is related to octane number, and one of the advantages of this is that it can be applied to fuel whose knocking characteristic are superior to that of isooctane। जो अपन ने ये नंबर्स वगैरह बनाए थे तो अपने पास सिर्फ आइसोऑक्टेन ऐसा अवेलेबल था जिसकी नॉकिंग कैरेक्टरिस्टिक सबसे ज्यादा अच्छी है। लेकिन अभी अपने पास काफी सारे ऑप्शन है, बहुत नए नए फ्यूल्स अपन डेली डेवलप करते जा रहे हैं। तो यहाँ पे ये पॉसिबल है कि नहीं, आइसोऑक्टेन के ऊपर भी अगर कोई फ्यूल अपने को मिलता है जिसके कैरेक्टरिस्टिक उससे भी अच्छे तो अपन उसको कंसिडर कर सकते हैं। या फिर इसको सिंप्लीफाई करके अपन एक नया नंबर यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं, रिलेटिव परफॉर्मेंस नंबर, जो कि होता है रेशियो ऑफ एक्चुअल परफॉर्मेंस नंबर टू परफॉर्मेंस नंबर कॉरेस्पॉन्डिंग टू indicated mean effective pressure of 100, corresponding to indicated mean effective pressure of 100 यानी
ये क्या है अपनी, ये ऑक्टेन की स्केल है, आइसो ऑक्टेन, जिसकी नॉकिंग कैरेक्टरिस्टिक सबसे अच्छे, जिसके ऊपर अपने को पता है डिटोनेशन होगा ही नहीं, तो उसका ऑक्टेन नंबर अपने पास होता है 100 का। और दूसरा जो एन हेप्टेन है, जिसका अपने को मालूम है कि नहीं है नॉकिंग कैरेक्टरिस्टिक बहुत ही बकवास है, वहाँ पे नॉकिंग होना ही होना है, वहाँ पे डिटोनेशन होना ही होना है, उसका ऑक्टेन नंबर होता है अपना 0 का। तो यहाँ पे अपन क्या बताया, एक्चुअल परफॉर्मेंस नंबर, एक्चुअल अपन जो भी निकाले 2 परफॉर्मेंस नंबर कोरिस्पॉन्डिंग टू इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर ऑफ 100। मान लो अपने को ऐसा फील्ड मिल गया जिसकी नॉकिंग कैरेक्टरिस्टिक आइसो ऑक्टेन से भी ज्यादा अच्छी है, तो उसको कोरिस्पॉन्ड करते हुए कौन सा परफॉर्मेंस नंबर है वो अपन यहाँ पे यूटिलाइज कर सकते हैं। अब आते हैं अपने इफेक्ट ऑफ वेरिएबल्स पे। तो ये 3 टर्म्स रहते हैं जो अपने को याद रखते हैं। तो एक तरह से तुम कह सकते हो जो भी अपनी नॉकिंग की टेंडेंसी, ये बेसिकली इन 3 चीज़ों पे बहुत ज़्यादा डिपेंड कर रही है। हालांकि इसके अलावा भी काफ़ी सारे फैक्टर्स होते हैं जिनके ऊपर डिपेंड करती है, लेकिन बेसिकली ये इन 3 चीज़ों पे जो है, जो अपना प्रेशर है, प्रेशर हुआ, कॉम्प्रेशन रेशियो हुआ, इनके ऊपर जो है बहुत ज़्यादा डिपेंड ये करने वाला है। अब जो फैक्टर्स है उसको देख लेते हैं। फैक्टर्स की अगर बात करें, ठीक है, फैक्टर्स की अगर बात की जाए तो बेसिकली 4 मेजर फैक्टर होते हैं जो कि डिटोनेशन को प्रोड्यूस कर सकता है या फिर उसको प्रिवेंट कर सकता है। नेमली सबसे पहला होता है अपने पास टेम्परेचर, सेकंड होता है प्रेशर, थर्ड होता है डेंसिटी ऑफ अनबर्न चार्ज, जितना भी अनबर्न चार्ज है उसकी डेंसिटी अपने पास कितनी बची है, और फोर्थ होता है टाइम फैक्टर्स। तो ऐसे 4 बेसिक फैक्टर्स होते हैं जो कि डिटोनेशन को या तो प्रोड्यूस कर सकते हैं या फिर कोई तरह से प्रिवेंट कर सकते हैं। अब क्योंकि इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, प्रेशर और डेंसिटी आपस में बहुत ज़्यादा इंटर रिलेटेड होते हैं, तो अपन ने क्या किया, उन तीनों को एक ही ग्रुप में डाल दिया। इसको अपन जरा ग्रुप वाइज देखेंगे कौन कौन से ग्रुप है। तो टेम्परेचर, प्रेशर और डेंसिटी ये आपस में काफ़ी ज़्यादा कोरिलेटेड होते हैं। अगर मैं टेम्परेचर में कोई चेंज करूँगा तो उसके कोरिस्पॉन्डिंगली मुझे प्रेशर में भी चेंज देखने को मिलेगा, साथ में डेंसिटी में भी मिलेगा। सिमिलरली अगर तुम प्रेशर में चेंज करो तो तुम्हें टेम्परेचर में भी चेंज देखने को मिलता है और डेंसिटी में भी देखने को मिलता है। तो इसलिए इन तीनों पॉइंट्स को अपन ने क्या किया, एक साथ कंबाइन कर लिया, एक ही ग्रुप में अपन ने इसको डाल दिया। और लास्ट एक और है डेंसिटी ऑफ अनबर्न चार्ज, जो कि कंटिन्यूसली चेंज हो रही है। तो उसको अपन ने क्या किया, एक अलग पॉइंट बना दिया टाइम फैक्टर, कि टाइम के हिसाब से कौन सी चीजें अपनी चेंज हो रही है। उन पॉइंट्स को अपन किस में देख लेते, टाइम फैक्टर्स में। तो दो दो टाइप के फैक्टर्स अपन यहाँ पे देखेंगे। सबसे पहला होगा डेंसिटी फैक्टर। डेंसिटी फैक्टर में अपन बात करेंगे टेम्परेचर की, प्रेशर की, डेंसिटी की। और एक होगा अपने पास टाइम फैक्टर्स, जिसमें अपन बेसिकली बात करेंगे जो भी अनबर्न चार्ज है उसके रिलेटेड उसका डेंसिटी कितना है, या फिर जो अपना फ्लेम है, फ्लेम का स्पीड कितना है, टर्बुलेंस कितना है, कंबशन चैम्बर का शेप कैसा है, उसके ऊपर, क्योंकि उसका इफेक्ट जो है इन प्रैक्टिकल एक्चुअल टाइमिंग के हिसाब से वो चेंज होता रहता है। तो सबसे पहला फैक्टर जैसे डेंसिटी फैक्टर की बात करें, तो कोई भी फैक्टर इन डिजाइन और ऑपरेशन ऑफ इंजन जिसकी वजह से टेम्परेचर चेंज हो, जिसकी वजह से अनबर्न चार्ज का टेम्परेचर कम हो जाए, वो डिटोनेशन की टेंडेंसी को कम कर देगा। ये डिटोनेशन किस वजह से हो रहा है, फ्यूल के ऑटो इग्निशन की वजह से। जो मेरा चार्ज था वो उस टेम्परेचर पे पहुंच चुका है, उसका टेम्परेचर इतना इंक्रीज हो चुका है कि वो अपने इग्निशन टेम्परेचर पे चला गया। फ्लेम के उसके पास पहुंचने से पहले, जो अपन ने स्पार्क प्लग से फ्लेम जनरेट की थी, वो उसके पहले, उस तक पहुंचने से पहले ही क्या हुआ, उसका इग्निशन टेम्परेचर पहुंच चुका है। अब जब वो इग्निशन टेम्परेचर ऑलरेडी पहुंच चुका है तो वो क्या करेगा, वो इग्नाइट हो जाएगा। तो अपने को ऐसा कुछ करना कि ये जो इग्निशन टेम्परेचर पे पहुंचना चालू है अनबर्न चार्ज का, इसको अपन कम कर दें। अपने को ऐसे पॉइंट्स लेके आने हैं, उसको किसी भी तरह से उसको कम कर दो, यानी ऑटो इग्निशन का चांस होने ही नहीं देना। तो जैसे ही तुम ऑटो इग्निशन खत्म कर दोगे, तुम्हारा डिटोनेशन जो है वो ऑटोमेटिकली खत्म हो जाएगा। तो सबसे पहला पॉइंट होता है यहाँ पे कॉम्प्रेशन रेशियो। कॉम्प्रेशन रेशियो जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, जो कि अपने प्रेशर एंड टेम्परेचर को डिसाइड करता है एट द बिगनिंग ऑफ कंबशन प्रोसेस, कि बिगनिंग में अपना प्रेशर एंड टेम्परेचर कैसे होगा। अगर अपन कॉम्प्रेशन रेशियो को बढ़ा देते हैं तो अपना इनलेट का प्रेशर एंड टेम्परेचर जो है एंड ऑफ कॉम्प्रेशन स्टोर, वो काफ़ी ज़्यादा अपने को मिल जाएगा। तो इसकी वजह से क्या होगा, जो अपना इग्निशन लैग के स्टेज जहाँ पे अपनी फ्लेम डेवलप होती है वो थोड़ी कम हो जाएगी। वो कम हो जाएगी तो फ्लेम सही से डेवलप नहीं हो पाएगी, सही से डेवलप नहीं होगी
तो ऑब्वियसली वो पूरे वर्किंग फ्लूइड को पूरी पूरी तरह से अच्छे से वो कवर नहीं कर पाएगी। तो जो भी एंड पार्टिकल होगा, जो भी एंड चार्ज होगा, वो क्या करेगा, उसकी टेंडेंसी हो सकती है कि वो ऑटो ऑटो इग्नाइट वहाँ पे हो जाए। साथ ही अगर जब अपन हाई कॉम्प्रेशन रेशियो के यूज़ करते हैं तो ओवरऑल जो डेंसिटी है चार्ज की, जो वर्किंग फ्लूइड की, वो अपनी इंक्रीज हो जाती है। वो जैसे इंक्रीज होगी तो जो अपना प्री फ्लेम रिएक्शन है या जो टेंडेंसी है नॉकिंग की, वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी, क्योंकि ज़्यादा क्वांटिटी में फ्यूल अपना अंदर आ चुका है। अब इसको बर्न होने में थोड़ा तो टाइम लगेगा। यहाँ से अपना कंबशन चालू हो चुका है, वहाँ पे अपना टेम्परेचर एंड प्रेशर कंटिन्यूसली इंक्रीज होते जा रहा है। वो क्या करेगा, अपना जो एंड चार्ज है जो अभी भी अनबर्न है उसको कॉम्प्रेस करेगा, उसका टेम्परेचर इंक्रीज होगा। एक पॉइंट ऐसा आ जाएगा जिसपे वो क्या क्या हो जाएगा, अपने इग्निशन टेम्परेचर पे पहुंच जाएगा। तो इसलिए अपन क्या करते हैं, जो अपना कॉम्प्रेशन रेशियो है उसके ऊपर अपन ने एक लिमिट लगा दी है, और ये लिमिट अपन ने लो वैल्यू के ऊपर लगाई हुई है। जैसे तुम्हें 12 की वैल्यू दी हुई है कि 12 के ऊपर लिमिट है, अपन ने कुछ फैक्टर ऑफ सेफ्टी कंसिडर किया होगा, यानी उसके ऊपर ही अपना, उसके ऊपर एक दो पॉइंट ऊपर ही अपने को जो है डिटोनेशन बहुत ज्यादा मिलेगा। लेकिन टू बी सेफ साइड अपन क्या करते, थोड़ी वैल्यू उसको कम रखते हुए चलते हैं। फिर मास ऑफ इंडक्टिव चार्ज, कितना मास आ रहा है। सपोज अगर अपना मास जो है वो कम हो जाए, वर्किंग फ्लूइड जो सिलेंडर के अंदर इंट्रोड्यूस हो रहा है वो मान लो कम हो जाए, ठीक है, या तो थ्रॉटलिंग से कम हो जाए, या फिर जो अमाउंट ऑफ सुपर चार्जिंग अपन दे रहे हैं उसको थोड़ा सा अपन कम कर दें। अगर उसको थोड़ा सा कम कर देंगे तो जो अपना टेम्परेचर है या फिर जो अपनी डेंसिटी है वहाँ पे वो कम हो जाएगी। वो कम हो जाएगी तो फिर इग्निशन के टाइम पे जो डेंसिटी रहेगी चार्ज की वो वहाँ पे कम हो जाएगी, अपनी नॉकिंग की टेंडेंसी थोड़ी वहाँ पे कम हो जाएगी, क्योंकि इनिशियल टेम्परेचर अपना जो रहेगा वो क्या हो जाएगा, थोड़ा अपन कम कर लेंगे। फिर जो इनलेट टेम्परेचर है मिक्सचर का, अगर तुम इसको बढ़ा देते हो, अगर अपन इसको बढ़ा देते तो कॉम्प्रेशन के बाद जो अपने को टेम्परेचर मिलता है वो काफ़ी ज़्यादा हाई मिलता है, काफ़ी ज़्यादा हाई मिलेगा। उसके बाद उस पर कंबशन होगा और ज़्यादा टेम्परेचर इंक्रीज होगा, तो यहाँ पे नॉकिंग का टेंडेंसी बहुत ही ज़्यादा अमाउंट से इंक्रीज हो सकता है। साथ ही साथ अपनी जो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी है वो भी यहाँ पे कम हो जाती है। तो जनरली प्रेफर किया जाता है कि जो इनलेट टेम्परेचर है वो थोड़ा सा कम होना चाहिए, जिससे कि अपनी नॉकिंग की टेंडेंसी जो है वो कम हो, लेकिन बहुत ज़्यादा कम भी नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि तुमने एकदम ही लो कर दिया, तुम्हें इंजन की स्टार्टिंग में प्रॉब्लम आने लगी, उसके कंबशन में प्रॉब्लम आने लगी, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। फिर एक फैक्टर होता है टेम्परेचर ऑफ कंबशन चैम्बर वॉल्स, जो अपना कंबशन चैम्बर है उसकी वॉल्स का टेम्परेचर कैसा है। तो ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे प्ले करता है कि ये क्या करेगा, ये हॉटस्पॉट्स प्रोवाइड करेगा इन द कंबशन चैम्बर, जिससे कि अपना फ्यूल ऑटो इग्नाइट हो सकता है। अपने पास ऑलरेडी दो हॉटस्पॉट होते हैं, एक स्पार्क प्लग जहाँ से स्पार्क जनरेट होता है, और एक होता है अपने पास एग्जॉस्ट वाल्व। कंबशन चैम्बर के अंदर ये दो पार्ट ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा हॉट होते हैं। अगर कंबशन चैम्बर वॉल का भी टेम्परेचर हाई हो जाए तो एक और तीसरा हॉटस्पॉट अपने को मिल जाएगा। ये हॉट पार्ट क्या करेगा, उसके आसपास जितना भी फ्यूल होगा उसको बर्न करना चालू कर देगा। बर्न करेगा, अगेन तुम्हारे पास एक नया फ्लेम फ्रंट आ जाएगा, अगेन प्रेशर वेव्स जनरेट हो जाएगी, एबनॉर्मल कंबशन की कंडीशन वहाँ पे आ जाएगी। तो जितना हो सके कंबशन चैम्बर वॉल्स का टेम्परेचर जो है वो अपना कम होना चाहिए। जो भी तुम्हारी एंड गैसेस है वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्रेस नहीं होनी चाहिए, जो प्रोडक्ट ऑफ कंबशन उसको जितना जल्दी हो सके अपने को निकालना होता है। और साथ में कूलेंट सिस्टम जो अपन यूज़ करें वो भी इफेक्टिव होना चाहिए। ऐसा नहीं हो कि नहीं यार अपन ने कूलेंट ये सब तो लगा दिया, पूरा सिस्टम लगा दिया, लेकिन वो प्रॉपर कूलिंग ही नहीं कर पाए, वो चीज़ भी ना हो। एक कर सकते हैं अपन, एक और चीज़ होती है यहाँ पे पावर आउटपुट। अगर अपन इंजन के आउटपुट को कम कर देते हैं तो अपना जो टेम्परेचर है सिलेंडर के अंदर या कंबशन चैम्बर के अंदर वो कम हो जाएगा। वो तुम्हारा कम हो गया तो जो प्रेशर है चार्ज के ऊपर वो भी कम हो जाएगा। साथ ही साथ क्या होगा, जो टेंडेंसी है नॉकिंग की वो कम हो जाएगी। फिर अब टेम्परेचर, जब भी तुम इनिशियल टेम्परेचर कम कर दोगे तो जो इनिशियल टेम्परेचर जैसे ही अपन ने कम किया तो जो उसका ऑटो इग्निशन टेम्परेचर है वहां तक पहुंचने में ऑलरेडी उसको काफी टाइम लगेगा। तो उतने टाइम में तो यह फ्लेम उस तक पहुंच चुकी होगी, ऑटो इग्निशन उसका हो ही नहीं पाएगा। तो इसलिए जब भी अपन कोई भी ऐसी चीज करे कि नहीं यार टेम्परेचर कम हो जाए, इनिशियली जो अपन दे रहे हैं वो थोड़ा कम हो जाए, तो उसका ऑब्वियसली अपने को काफी ज्यादा बेनिफिट जो है वो अपने को देखने को मिलता है।
फिर इसके बाद कुछ टाइम फैक्टर्स होते हैं। टाइम फैक्टर्स यानी इसमें अपन कर सकते हैं जो भी अपनी फ्लेम की स्पीड है, जो अपनी फ्लेम जनरेट हुई है, उसको क्या किया जा सकता है, उसकी स्पीड को अपन इंक्रीज कर सकते हैं। उसकी स्पीड को जैसे तुम इंक्रीज कर दो तो जो अनबर्न्ड मिक्सचर है उसको बहुत ज़्यादा टाइम मिलेगा ही नहीं कि वो अपने आप को खुद से इग्नाइट कर सके या फिर खुद से एकदम हाई टेम्परेचर पे पहुंच सके। अपने को फ्लेम का स्पीड इतना बढ़ा देना है कि नहीं है वो पूरे कंबशन चैम्बर के अंदर जो है इक्वली स्प्रेड हो जाए, और जितना भी वर्किंग फ्लूइड अपने चैम्बर के अंदर इंट्रोड्यूस हुआ है वो पूरा का पूरा बर्न होना चाहिए। तो उसके लिए अपन क्या कर सकते हैं, उसके लिए अपन टर्बुलेंस को इंक्रीज कर सकते हैं। अब टर्बुलेंस जो है वो बेसिकली डिपेंड करता है वैसे तो इंजन चैम्बर के डिज़ाइन के ऊपर, इंजन चैम्बर के ऊपर डिज़ाइन, जो कंबशन चैम्बर है उसके डिज़ाइन के ऊपर, साथ ही साथ अपने इंजन की स्पीड के ऊपर। जो अपन टर्बुलेंस को इंक्रीज कर दें, यानी अपन कंबशन चैम्बर के डिज़ाइन में चेंजेस कर सकते हैं जिससे कि अपन फ्लूइड मोशन को फोर्स किया जा सके। ठीक है, तो टर्बुलेंस अपन जैसे इंक्रीज करेंगे तो फ्लेम का स्पीड वहाँ पे इंक्रीज हो जाएगा। ये कैसे होगा, जब टर्बुलेंस आएगा पार्टिकल्स जो है वो रैंडम मोशन में होंगे। जो अपना बर्न पार्टिकल है अनबर्न है, दोनों रैंडम में, दोनों आपस में बहुत ज़्यादा मिक्स होंगे। आपस में काफ़ी मिक्स होंगे तो फ्लेम को उतना ही स्पीड जो है वो आगे मिलता चला जाएगा। तो जो नॉकिंग की टेंडेंसी है वो वहाँ पे कम हो जाएगी। फिर इंजन स्पीड, अगर तुम इंजन स्पीड को बढ़ा देते हो तो इंजन स्पीड क्या करेगा, टर्बुलेंस ऑफ मिक्सचर को इंक्रीज कर देता है जो कि अपनी फ्लेम स्पीड को अगेन इंक्रीज करेगा। फ्लेम स्पीड इंक्रीज हो गई तो अपनी नॉकिंग की टेंडेंसी जो है वो कम हो जाएगी। तुमने देखा भी होगा जब अपन हाई स्पीड पे गाड़ी चलाते हैं हाईवे पे जैसे तुम व्हीकल को लेके जाओ बहुत स्मूथली चलता है, कोई दिक्कत नहीं आती, कुछ नहीं होती। लेकिन अगर अपन सिटी के अंदर चला रहे एकदम ट्रैफिक जाम में फंसे हुए, कई बार ऐसा होता है कि नहीं अपनी गाड़ी बंद भी हो जाती है, फर्स्ट गियर में डाली हुई है, चला रहे फर्स्ट गियर में, लेकिन उसके बाद भी एक्सीलरेटर दे रहे बंद हो गई। क्यों हो गई, कि वहाँ पे ऐसी दिक्कतें आती रहती है। तो हाई स्पीड में अपने को कोई दिक्कत आती नहीं है, वहाँ पे अपनी नॉकिंग की टेंडेंसी वगैरह जो है वो कम हो जाती है। फिर फ्लेम को कितना डिस्टेंस ट्रैवल करना है, अगर अपन इस डिस्टेंस को कम कर सके, इस टाइम को कम कर सके, तो भी वो कंबशन चैम्बर को पूरी तरह से कवर कर लेगा। तो इसके लिए अपने को क्या करना होगा, जो अपने इंजन का साइज है उसके ऊपर थोड़ा कंट्रोल लगाना पड़ेगा, या फिर जो स्पार्क प्लग की पोजीशन है उसको आपने को डिसाइड करना पड़ेगा इस तरह से कि जो अपना फ्लेम ट्रैवल का डिस्टेंस है, फ्लेम को जो डिस्टेंस ट्रैवल करना है वो कम से कम हो सके। फिर आते हैं इंजन साइज पे। अगर इंजन साइज की बात करोगे, जो लार्ज साइज इंजन होते हैं, लार्ज इंजन है तो वहाँ पे नॉकिंग की टेंडेंसी बहुत होती है, फिर वहाँ पे फ्लेम को बहुत ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ता है। तो जनरली अपन देखते हैं जो लार्ज इंजन होते हैं उनका स्पीड भी काफ़ी कम होता है, फिर वहाँ पे अपने को थोड़ा आउटपुट जो है वो भी कम हो जाता है। लेकिन जो अपने स्मॉल इंजन होते हैं वहाँ पे अपने पास, वहाँ पे अपने अपना जो फ्लेम को मूव करना है, जो डिस्टेंस ट्रेवल करना है वो काफ़ी ज़्यादा कम रहता है। तो वहाँ पे ऑटो इग्निशन के चांस जो है वो थोड़े कम रहते हैं। तो जनरली अपन ने ऐसा इंजन का साइज जो है वो लिमिट करके रखा हुआ है। ऐसा इंजन के साइज के ऊपर तुम्हारे पास एक लिमिटेशन होती है 150 mm की, और ये 150 mm क्या होना चाहिए, तुम्हारे बोर का डायमीटर। बोर का डायमीटर यानी कि अपना जो चैम्बर है स्फेरिकल, जो पिस्टन है, पिस्टन का डायमीटर कितना होना चाहिए, 150 mm तक। उसके ऊपर अपन लेके नहीं जाते ऐसा इंजन की केस में। फिर कंबशन चैम्बर का शेप, जितना ज़्यादा तुम कॉम्पैक्ट रखोगे उतना फ्लेम ट्रैवल अपना कम हो जाएगा, उतना अपना कंबशन का टाइम कम हो जाएगा, अपने डिटोनेशन की टेंडेंसी उतनी ही वहाँ पे कम हो जाएगी। तो कंबशन चैम्बर को जितना हो सके अपन स्फेरिकल बनाने की कोशिश करते हैं। तो स्फेरिकल एक ऐसा शेप है जहाँ पे अपनी लेंथ ऑफ ट्रैवल जो है वो कम हो जाती है फॉर ए गिवन वॉल्यूम। साथ ही जब अपन टर्बुलेंस को यहाँ पे इंक्रीज करते हैं तो कंबशन रेट अपने को काफ़ी ज़्यादा हाई मिल जाता है, और कंबशन टाइम अपना कम हो जाता है, नॉकिंग टेंडेंसी जो है वो यहाँ पे कम हो जाती है। अब ऐसा नहीं है कि तुम्हें हमेशा स्फेरिकल शेप ही बनाना है, प्रेफरेंस अपने को स्फेरिकल को देना है, लेकिन अपन कंबशन चैम्बर को कोई भी शेप दे सकते हैं, कोई भी साइज यहाँ पे दे सकते हैं। हालांकि कोशिश ये करना कि शेप अपन ने उसका ऐसा बनाए कि जितना हो सके फ्लूइड का मोशन इस टाइप से हो कि वहाँ पे टर्बुलेंस इंक्रीज हो। जैसे कंबशन चैम्बर का डिजाइन बना इस टाइप का जो है एक कंबशन चैम्बर का डिजाइन होता है,
ये मॉडर्न टाइप का कंबशन चैम्बर है। अब ये जो दो सेक्शन है ये क्या करते हैं, टर्बुलेंस को इंक्रीज करते हैं। जैसे ही वर्किंग फ्लूइड उसके अंदर आता है ये उसको पुश करेगा, सपोज यहाँ से आया तो यहाँ से आने के बाद ये इस टाइप से उसका मोशन हो जाएगा, यहाँ से आया तो ऐसा मोशन होगा, तो ये क्या करेगा बेसिकली टर्बुलेंस को वहाँ पे इंक्रीज करेगा। टर्बुलेंस अपना इंक्रीज हो जाएगा तो अपना कंबशन काफी अच्छे से होगा, अपनी नॉकिंग की टेंडेंसी वहाँ पे चेंज हो सकती है। तो कंबशन चैम्बर का शेप अपने को इस टाइप से बनाना है कि जितना हो सके टर्बुलेंस इंक्रीज हो, फ्लेम ट्रेवल अपना कम से कम हो, और कंबशन का जो टाइमिंग है वो भी यहाँ पे कम है। तो एक हो सकता है कि स्पार्क प्लग की लोकेशन, स्पार्क प्लग जनरली जो है वो सेंटर पे लोकेट होता है। अब ये सेंटर पे क्यों होता है, क्योंकि सेंटर एक ऐसा पोजीशन हो गया है कि जहाँ से मेरे को फ्लेम ट्रेवल को कम डिस्टेंस लगेगा, अपना फ्लेम का ट्रेवलिंग जो है वो कम हो जाएगा। सपोज सेंटर की बजाय कहीं किसी कॉर्नर पे मैं प्लेस कर दूँ, कॉर्नर पे प्लेस कर दूंगा तो एक साइड में मान लो ये अपना चैम्बर है, फिलहाल अपना स्पार्क प्लग यहाँ पे, तो इसको ये सेंटर पोजीशन है, सेंटर पोजीशन है तो इससे फ्लेम कहीं भी चली जाएगी, मिनिमम डिस्टेंस जो है वो ट्रेवल करेगी। अगर मैं उसकी जगह इसको यहाँ पे लगा देता हूँ, तो यहाँ पे लगा दिया तो क्या होगा, इस साइड जो है यहाँ पे तो फ्लेम ट्रेवल कम हो जाएगा, लेकिन यहाँ जो फ्लूइड पार्टिकल होगा उसके लिए फ्लेम का ट्रेवल काफी ज्यादा हो जाएगा। काफी ज्यादा हो गए तो वहाँ पे चांसेस है कि नहीं है वहाँ पे नॉकिंग हो सकती है। तो इसलिए अपन क्या कहते हैं जनरली का जो अपना स्पार्क प्लग है वो कंबशन चैम्बर के सेंटर पे ही लोकेट होता है, जिससे कि अपनी नॉकिंग की टेंडेंसी कम है। हालांकि तुम एक और ऑप्शन कर सकते हो जो कि आजकल काफी ज्यादा देखने को मिलता है कि अपन मल्टीपल स्पार्क प्लग का यूज करें, दो तीन इस टाइप से अपन नंबर डिसाइड कर ले, जिससे कि अपना फ्लेम टेबल जो है वो कम से कम हो जाए। यानी कि सपोज एक सेंटर पे लगा हुआ है, एक तुम इस पोजीशन पे लगा दो, एक यहाँ पे लगा दो, तो जो फ्लेम का ट्रेवल है वो पूरी तरह से कम हो गया। अगर मैं कम साइज यहीं तक लिमिटेड है कंबशन चैम्बर का, तो इस फ्लेम को बस इतना ही ट्रेवल करना है, इसको भी यहीं के यहीं ट्रेवल करना है, तो नॉकिंग का वहाँ पे कोई चांस ही नहीं होगा, अपना कंबशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। ये मल्टीपल स्पार्क प्लग तुम अपनी बाइक्स में देख भी रहे हो, जो पल्सर के पीछे लिखा हुआ था DTSI, वो क्या है, डिजिटल ट्विन स्पार्क इग्निशन सिस्टम, यानी कि वहाँ पे कितने स्पार्क प्लग है, दो स्पार्क प्लग वहाँ पे लगे हुए थे। ऐसे ही आगे और भी अपन टेक्नोलॉजी से यहाँ पे ला चुके हैं जिससे कि अपना कंबशन टाइम जो है वो कम से कम हो सके। इसके अलावा दो और पॉइंट्स होते हैं जिनके ऊपर ये डिपेंड हो सकता है। जैसे एक होता है अपने पास फ्यूल एयर रेशियो, जो भी तुम्हारी फ्लेम की स्पीड है, जो अपनी फ्लेम की स्पीड होती है वो डिपेंड करती है फ्यूल एयर रेशियो के ऊपर। फ्यूल एयर रेशियो के ऊपर यानी कि फ्लेम का टेम्परेचर, जो रिएक्शन टाइम है, जो ट्रांसपोजिशन रेट है, वो बेसिकली डिपेंड कर रहा है अपने फ्यूल एयर रेशियो पे। अगर अपन इक्विवेलेंस रेशियो की बात करें तो अगर अपना इक्विवेलेंस रेशियो जो है वो 1.1 से 1.2 के बीच में है तो वहाँ पे अपने को फ्लेम टेम्परेचर जो है वो काफ़ी अच्छा मिल जाता है, काफ़ी मैक्सिमम मिल जाता है। वहीं पे अगर इक्विवेलेंस रेशियो जो है वो 1 के इक्वल है तो यहाँ पे अपने को रिएक्शन टाइम बहुत कम मिल पाता है, ऑटो इग्निशन के चांसेस जो है वो काफ़ी ज़्यादा देखने को यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो अपन क्या कर सकते हैं, जो फ्यूल एयर रेशियो है उसको इस टाइप से कंट्रोल किया जाए कि रिएक्शन टाइम जो है वो अपना कम से कम हो। इन जनरल अगर अपन फ्यूल जो है वो रिच टाइप ऑफ फ्यूल बनाते हैं, यानी कि फ्यूल का क्वांटिटी अपना ज़्यादा है, एयर का क्वांटिटी वहाँ पे कम है, तो उस टाइम पे क्या हो जाएगा, अपने को फ्लेम की जो स्पीड है स्लाइटली एज के ऊपर अपने को फ्लेम स्पीड काफ़ी अच्छी मिलती है, लेकिन बहुत ज़्यादा एज अगर अपन बना देते तो अपना फ्लेम स्पीड जो है वो वहाँ पे कम हो जाता है, वहाँ पे डिटोनेशन टेंडेंसी जो है वो इंक्रीज हो जाती है। और ऐसे ही अगर अपन लीन मिक्सचर बनाते हैं तो लीन मिक्सचर में भी क्या हो जाता है, अगेन फ्लेम की स्पीड अपनी कम हो जाती है, नॉकिंग टेंडेंसी वहाँ पे ज़्यादा हो जाती है। तो अपने को स्लाइटली एज मिक्सचर जो है उसको अपन रख सकते हैं, या फिर अगर अपना एफिशिएंसी इंप्रूवमेंट जो है वो भी नहीं है, मान लो अपन फ्यूल एयर रेशियो को हटा दिया, अपन ने कोई दूसरा पॉइंट बना लिया, दूसरी टेक्नोलॉजी बना ली जिससे अपन नॉकिंग को कंट्रोल कर पा रहे हैं, अपना एम क्या हो गया कि नहीं एफिशिएंसी को इंक्रीज करना है, तो स्लाइटली लीन मिक्सचर अपन ले सकते हैं, बहुत लीन नहीं, स्लाइटली लीन अपन वहाँ पे कंसिडर कर सकते हैं। दूसरी चीज़ होती है अपनी ऑक्टेन वैल्यू, कि फ्यूल की ऑक्टेन वैल्यू जो है, जो उसका ऑक्टेन नंबर है, वो ऑक्टेन नंबर यहाँ पे
कैसा है, ऑक्टेन नंबर अपना कैसा है, तो उसके ऊपर रह सकता है। तो ऑक्टेन नंबर तो अपने को बेसिकली बताता ही है कि नहीं है नॉकिंग टेंडेंसी अपने फ्यूल की कैसी है, फिर वो उसी के लिए अपन ने दिया हुआ है। वो बेसिकली अपन ने इसके लिए दिया कि एंटी नॉकिंग क्वालिटीज कैसी है फ्यूल के अंदर, वही फाइंड आउट करने के लिए अपन ने ऑक्टेन नंबर जो है उसको बनाया है। अब अगर इसकी समरी देखें, समरी में अगर बताऊं जो अभी अपन ने फैक्टर्स देखे, तो जैसे अगर अपन कॉम्प्रेशन रेशियो को इंक्रीज करते हैं, कॉम्प्रेशन रेशियो को इंक्रीज करने का इफेक्ट ये होता है कि जो अपना टेम्परेचर और प्रेशर है वो इंक्रीज हो जाता है। तो फिर जो नॉकिंग है, जो नॉकिंग की टेंडेंसी है कॉम्प्रेशन रेशियो की वजह से, वो अपनी यहाँ पे इंक्रीज हो जाती है। जो तुम्हारा मास ऑफ चार्ज है इंडक्टेड है, अगर मास ऑफ चार्ज अपन बढ़ाते तो वहाँ पे अपना प्रेशर जो है वो अगेन इंक्रीज होता है, लेकिन डेंसिटी टेंडेंसी ऑफ नॉकिंग जो है वो थोड़ी कम हो जाएगी। इनलेट टेम्परेचर अगर अपन बढ़ा देते हैं तो वहाँ पे नॉकिंग का टेंडेंसी अपना काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। चैम्बर वॉल टेम्परेचर अगर ज़्यादा है तो वहाँ पे तुम्हारी नॉकिंग टेंडेंसी ज़्यादा होती है। फिर जो टर्बुलेंस है, टर्बुलेंस को अगर तुम इंक्रीज कर लेते हो, अपना फ्लेम स्पीड काफ़ी अच्छा मिल जाता है, नॉकिंग टेंडेंसी वहाँ पे कम हो जाती है। इंजन स्पीड को अगर अपन बढ़ा देते हैं, अगेन फ्लेम की स्पीड यहाँ पे इंक्रीज हो जाएगी, टर्बुलेंस इंक्रीज हो जाएगा, अपनी नॉकिंग की टेंडेंसी कम हो जाएगी। इंजन जो डिस्टेंस ऑफ फ्लेम ट्रेवल है उसको अगर अपन कम कर लेते, या तो अपन साइज को कम कर ले, या कंबशन चैम्बर का शेप ऐसा बनाए, या फिर जो अपना स्पार्क प्लग का लोकेशन है उसको इस टाइप से मल्टीपल स्पार्क प्लग का यूज कर दे, तो फ्लेम ट्रेवल का डिस्टेंस कम हो जाएगा। ये डिस्टेंस कम हो गया तो भी अपनी नॉकिंग की टेंडेंसी जो है वो यहाँ पे कम हो जाएगी। तो ये थे अपने फैक्टर्स जो कि नॉकिंग को पूरी तरह से इफेक्ट करते हैं और इनको अपन कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। अभी आगे अपन देखेंगे इसके बाद कि कंबशन चैम्बर्स जो होते हैं, ऐसे इंजन के लिए कंबशन चैम्बर्स कैसे होते हैं, क्या रिक्वायरमेंट है उसके लिए, और कौन कौन से टाइप्स के चैम्बर्स जो है वो अभी प्रैक्टिस में, या कौन सा ऐसा टाइप है जो प्रैक्टिस से निकल चुका है, और निकला है तो वो क्यों निकला है, क्या क्या ऐसी लिमिटेशन थी कि उसको अपन अब फिलहाल यूज नहीं कर पा रहे। तो आज के लिए इतने, आगे अपन कंटिन्यू करेंगे कंबशन चैम्बर्स इन एसआई इंजन से नेक्स्ट क्लास में। साथ में तुम लोगों के लिए अभी